गांव में एक काली बिल्ली रहती थी। उसका नाम था काली। एक दिन उसे रास्ते में एक छोटा सा चूहा मिला जो डर के मारे कांप रहा था। चूहे ने कहा, मुझे बिल्ली से बहुत डर लगता है। काली बिल्ली मुस्कुराई और बोली, डरो मत, मैं तुम्हारी दोस्त बनना चाहती हूँ। धीरे धीरे दोनों दोस्त बन गए। वे साथ साथ खेलते, खाना ढूंढते और खूब मस्ती करते। उस दिन से काली बिल्ली और छोटा चूहा सबसे अच्छे दोस्त बन गए। सीख, असली दोस्ती डर नहीं, प्यार सिखाती है।